yogavidmeetu.com। क्या आपके भी सुबह उठते के साथ ही नाक बंद रहती है? क्या आपको भी मौसम बदलने के साथ साथ सर्दी, जुकाम, खांसी की शिकायत रहती है? हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल योगा विद मीतू। मैं हूं मीतू शर्मा, आपकी अपनी योगा एक्सपर्ट, और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं सूर्य भेदी प्राणायाम। सूर्य भेदी प्राणायाम, जैसे कि नाम से ही आपको विदित हो रहा है कि सूर्य भेदी प्राणायाम में हमें हमारे शरीर में ऊष्मा का संचार होता है, ऊर्जा का संचार होता है। ये हमारी संपूर्ण नाड़ियाँ जितनी भी हैं उनमें ऊर्जा का संचार करती है। इस प्राणायाम से हम हमारी पूरी नाड़ियाँ जागृत होती हैं और जितने भी हमारी कफ कोल्ड की समस्या है वो सब उस सब से हमें निजात मिलता है। तो सूर्य भेदी प्राणायाम में हमें राइट नोस्ट्रल से ब्रीथ करना है और हमें लेफ्ट से हमें रिलीज करना है। सूर्य भेदी प्राणायाम एकमात्र ऐसा प्राणायाम है जो हमारे जितने भी लोग विंटर में जिन्हें ज़्यादा सर्दी लगती है, ज़्यादा ठंड का एहसास होता है, उन्हें यह प्राणायाम करने से बहुत ही हेल्पफुल, बहुत ही सहायता मिलती है। उन्हें उनके शरीर में ऊर्जा का संचार होता है और जो जितनी भी थकावट होती है आपके शरीर में, लो बीपी की प्रॉब्लम है, वो सब हमारे वो सब रिमूव होती है आप सबकी। इसमें क्या है, हमारा एक नोस्ट्रिल हमारा लेफ्ट नोस्ट्रिल हमारा चंद्र नाड़ी है और राइट नोस्ट्रिल हमारा सूर्य नाड़ी है। और हमारी 3 नाड़ियाँ होती हैं, एक चंद्र नाड़ी, एक सूर्य नाड़ी, और जो हमारी स्पाइन होती है वो सुषुम्ना नाड़ी होती है। तो ये 3 नाड़ियाँ होती हैं। इन 3 नाड़ियों के साथ साथ हमारी और भी नाड़ियाँ होती हैं। सब इन नाड़ियों के साथ ही सारी नाड़ियाँ जुड़ी हुई होती हैं। तो जब हम सूर्य नाड़ी को हम जागृत करते हैं, सूर्य भेदी प्राणायाम से हम सूर्य नाड़ी को जागृत करते हैं, तो हमारी संपूर्ण नाड़ियों में ऊर्जा का संचार होता है और जितने भी हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, आपकी एंजाइटी की प्रॉब्लम है और स्ट्रेस है, वो सभी आपका रिमूव होता है। आप यह बहुत ही अच्छा आसन है। जितने भी हाई बीपी के पेशेंट हैं, जितने भी लो बीपी के पेशेंट हैं, वो इस आसन को करें, उन्हें बहुत ही फायदा मिलेगा। जो थकावट है वो हमारी दूर होगी और हमारे शरीर में ऊर्जा का संचार होगा। तो चलिए करते हैं सूर्य भेदी प्राणायाम। सूर्य भेदी प्राणायाम करने के लिए सबसे पहले या तो हम सुखासन में बैठ सकते हैं या हम पद्मासन, किसी भी आसन में बैठ सकते हैं। हमारी स्पाइन स्ट्रेट रहेगी, हमारी गर्दन स्ट्रेट रहेगी, शोल्डर सीधे रहेंगे और हम छिन्न मुद्रा में रहेंगे। एक हाथ छिन्न मुद्रा में रहेगा और दूसरा हाथ में विष्णु मुद्रा में लाएंगे। ये 2 फिंगर अपनी ऐसे करके, ये होती है हमारी विष्णु मुद्रा। तो विष्णु मुद्रा में आकर हमें राइट नोस्ट्रिल से ब्रीथ करना है। राइट नोस्ट्रिल से ब्रीथ करेंगे और लेफ्ट से रिलीज करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से। अगर हम 5 सेकेंड ब्रीथ करेंगे तो 5 सेकेंड ही हम रिलीज करेंगे। देखिए कुछ इस तरह से। 1 2 3 4 5। देखिए इसमें ये ध्यान रखना है कि हमें राइट नोस्ट्रिल से ब्रीथ करना है और हमें लेफ्ट से रिलीज करना है। हमें अपने राइट नोस्ट्रिल से ब्रीथ करेंगे और लेफ्ट से रिलीज करेंगे। अगर हम 5 सेकेंड ब्रीथ करेंगे तो 5 सेकेंड ही रिलीज करेंगे। और इसकी दूसरी वेरिएशन ये है कि हम अपने कुंभक लगाएंगे, 5 सेकेंड के लिए होल्ड करेंगे ब्रीथ को, 5
5 सेकंड होल्ड करके फिर रिलीज करेंगे। तो ये था दोस्तों सूर्य भेदी प्राणायाम। इस प्राणायाम को करने के कुछ प्रिकॉशंस भी हैं। जो मिर्गी के पेशेंट्स हैं वो इस प्राणायाम को ना करें, और हाइपर टेंशन वाले, हाई बीपी का प्रॉब्लम होती है जिन पेशेंट्स को, वो इस आसन को ना करें। और जो भी हाई टेम्परेचर रहता है, जिनको फीवर है, वो इस प्राणायाम को ना करें। और भी कुछ योगासन देखने के लिए और प्राणायाम देखने के लिए देखते रहिए मेरा चैनल योगा विद मीतू। और मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और मेरे चैनल योगा विद मीतू को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइज मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।